हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों, आज मैं आपके साथ जिंजर लेमन काढ़ा की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपको कफ एंड कोल्ड हुआ है तो इसको पीने से आपको राहत मिलेगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम हाफ टेबल स्पून काली मिर्च लेंगे, 2 छोटी इलायची लेंगे, 4 से 5 लौंग लेंगे, दालचीनी लेंगे थोड़ी सी। अब हम इसे दरदरा कूट लेंगे। अब हम एक पैन लेंगे, इसमें हम मेजरिंग कप से 2 कप पानी डाल देंगे। गैस को ऑन कर लेते हैं। फ्लेम हम हाई टू मीडियम रखेंगे। अब हम इसमें जो हमने खड़े मसाले कूटे हैं इसे हम डाल देंगे। फिर इसमें हम 7 से 8 तुलसी की पत्तियां डाल देंगे। 2 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है जिसे मैंने दरदरा कूट लिया है, इसे हम डाल देंगे। अब इसमें उबाल आने पर हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। उबाल आ गया है, फ्लेम को मीडियम कर देते हैं। मीडियम फ्लेम पर हम इसे 5 मिनट पकने देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम गैस को बंद कर देते हैं। इसे हम एक कप में छान लेते हैं। अब हम इसे हल्का ठंडा होने देंगे। हल्का ठंडा हो गया है। अब हम इसमें 1 चम्मच नींबू का रस डाल देंगे और 1 चम्मच शहद। इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो लीजिए दोस्तों, रेडी है ये हमारा जिंजर लेमन काढ़ा। आई होप आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप भी इसे घर पर जरूर ट्राई करिएगा। मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।